ग्रिपिंग पेन की समस्या कृमि के संक्रमण की वजह से, एसिडिटी की वजह से, टाइफाइड, हेपेटाइटिस, स्टमच फ्लू, वायरस द्वारा होने वाला पेट का संक्रमण या फूड पॉइजनिंग या गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल की समस्या की वजह से पेट में अक्सर पेन की समस्या होती है। तब इस ड्रॉप को बच्चे को देते हैं। फ्लैटुलेंस मतलब पेट का फूलना, जब खाना हजम नहीं होगा, पेट में गैस होगी तो पेट फूलेगा। तो इन सभी में हम कॉलिकैट ड्रॉप इस्तेमाल करते हैं। मार्केट रेट मैंने बता दी है 79 रुपीज़ इसमें। कॉलिकैट ड्रॉप के अंदर डिल ऑयल, फिनल ऑयल और सिमिथिकॉन दिया हुआ है। कॉलिकैट ड्रॉप का इस्तेमाल बच्चों में खाना हजम न होने की वजह से पेट में ऐंठन की समस्या, पेट में अकड़न, पेट में सूजन, बार बार हिचकी का आना, आंतों से जुड़ी समस्या और पेट में गैस की वजह से, यानी पेट में खाना हजम न होने की वजह से पेट फूलना, पेट में गैस और गैस की वजह से पेट पर दबाव और पेट पर सूजन और घावों को ठीक करने के लिए और सांसों से यानी श्वसन संबंधी विकार के लिए कॉलिकैट ड्रॉप का इस्तेमाल करते हैं। कॉलिकैट ड्रॉप का इस्तेमाल वैसे पेट से जुड़ी समस्या के लिए किया जाता है। इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसके साइड इफ़ेक्ट जैसे जी मिचलाना, अगर ज़्यादा डोज बच्चे को देंगे, जी मिचलाना, उल्टी और तीव्र विषाक्तता, इस तरीके की समस्या हो सकती है बच्चे को ज़्यादा डोज देने पर। यानी कॉलिकैट ड्रॉप की जो मार्केट रेट है इसके अंदर 79 इसके अंदर दी हुई है। कंपोजिशन की बात करें तो शायद आपको दिख जाए यहाँ से, तो ये इसके अंदर ये कंपोजिशन है। तो इसमें सिमिथिकॉन इसमें 40 mg के रूप में, डिल ऑयल 0.005 ml और फिनल ऑयल इसके अंदर 0.0007 ml के रूप में दिया है। और इसके डोज देने की बात करें तो डोज देने का तरीका इसमें साफ लिखा हुआ है, फिर भी मैं बता देता हूँ कि किस तरीके से देना है। 5 से यानी 6 महीने के बच्चे को 5 से 10 ड्रॉप देनी है। 6 से 12 महीने के बच्चे को 10 से 20 ड्रॉप देनी है और 1 साल से ऊपर के बच्चे को 20 से 25 ड्रॉप आपको देनी है। अगर पेट में गैस और बदहजमी और आंतों से जुड़ी समस्या, पेट में दर्द, गैस, पेट में सूजन, इस तरीके की समस्या हो तो आप कॉलिकैट ड्रॉप को इस्तेमाल कर सकते हैं।